ਮੈਂ ਸਰਪੰਤ ਸਿੰਘ ਪੰਦੇਰ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸ਼ਕਤੀ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਬੋਲਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ ਭਨੇੜੀ ਸਾਹਿਬ ਖੜੇ ਨੇ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਚੁੱਪੀ ਦੇ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਤੋਂ ਅੱਜ ਹਮ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਮਖੇ ਜੀ ਬਾਈ ਆਪਣੀ ਵਾਰਤਾ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹਨ कि हमने भरसक कोशिश की कल की मीटिंग में भी कोई ना कोई इस तरह का निर्णय हो जाए जिससे हम जो है सरकार से टकराव से बचे और कुछ हमें मिले जिसकी हमें आशा थी हम आशा करके ही भरोसा करके ही पांच घंटे मीटिंग में बैठे रहे हमने उनके समक्ष हरियाणा की पोजीशन रखी भी हरियाणा को आपने बिल्कुल कश्मीर की वैली बना दिया है आप हरियाणा में हर गांव में पुलिस भेज रहे हैं हरियाणा के हर गांव में वाटर कैनन भेजे हैं आपने हरियाणा के हर गांव में पटवारी जा रहे हैं हरियाणा के हर गांव के किसान को रिश्तेदारों को तंग किया जा रहा बोला जा रहा आपका बेटा एमबीबीएस कर रहा उसे करने नहीं देंगे आपका बेटा डिग्री जिस तरह के लिए उसको होने नहीं देंगे आपका घर भाई नौकरी कर रहा है उसे नौकरी से निकाल देंगे पासपोर्ट और आपके पासपोर्ट रद्द कर देंगे तो इस तरह की मतलब अन्य तरह की पड़ताड़ना अधिक से अधिक है जिस तरह का भी हम कह लें अधिक से अधिक है और देखिए आप पंजाब हरियाणा किसे भारत के दो राज्य नहीं ऐसे लगता है ये इंटरनेशनल बॉर्डर बन गए हैं जो हमें जो नजर आ रहा है अब हमें मीडिया बोलता था आप रोड रोकते हैं इससे लोगों को तकलीफ होती है तो आज भी नहीं कह रहे रोड ब्लॉक करेंगे आज भी नहीं कह रहे हैं हम कहा है अब तो सरकार ने स्वयं रोड रोक रखी है पिछले दो तीन दिन से और जो वो दिखा रहे हैं कंक्रीट की दस दस फुट ऊंची लंबी जो दीवार बनाई गई है रोड्स में मुझे बोला हम तो इसको देश के लिए अन्न उगाते हैं उसको देश का पेट भरते हैं और इन्होंने हमारे लिए जो है किलों की जो फसल है वो हमारे लिए उगा रखी है हमारे सामने हमने तो मंत्री महोदय से कहा आपने महाराष्ट्र में जुल्म किया आप मध्य प्रदेश में तीन लोगों को डिटेन कर लिए आप ये बेंगलोर से आ रहे थे ये हमारे लोग उनकी एक और थी आगू उसको बालों से जैसे खींचा गया उसके सर पर चोट लगी हम फिर आपसे वार्ता करने गए आपने उड़ीसा में किसान आर से ली हुई थी उनको रेस्ट कर कर लिया आप इतना कुछ कर रहे हैं फिर भी हम आपसे वार्ता करने पहुंचे पहुं। क्यों पहुंचे कि हम चाहते थे मिल बैठ के इस मसले का कोई ना कोई हल हो जाए पर हमें ना तो ये लगा हम हाँ। मंत्री महोदय पीयूष गोयल जी ऊपर कहे मैं बात करूंगा पर कुछ लगा नहीं उसके बाद कुछ हुआ देखे वहां मीटिंग में बैठे बैठे हमारे ट्विटर हैंडल बंद, बंद।, बंद हो गए हम वार्ता कर रहे हैं फिर भी हमारे ट्विटर हैंडल फिर भी हमने कहा हम हम दरवाजा बातचीत का खुला रखेंगे हम आज भी कहते हैं सरकार कोई भी अनाउंसमेंट कर सकती है अजय उन लगता उन्हें भी हम कुछ देना चाहते हैं तो वो दे दे लेकिन सरकार जो कुछ कह रही है वो सिर्फ हमारे आंदोलन का टाइम पास करना चाहती है जो हमने देखा देखिए सीधी सी बात बहुत आसान बात है एमएसपी खरीद की गारंटी का कानून वो कह रहे हैं इसमें मंत्री महोदय कमेटी बना देते हैं हमने सीधी सी बात सी एस सी पी एक ऐसा अदारा है जो किसान के फसल के दाम के रेट के बारे में सिफारिश करता है वो सारी डिटेल्स ले लेता है वो तेईस फसलों पे पिछले लंबे समय से भारत सरकार करती आ रही है हर छह महीने बाद गेहूं हो धान हो और चीजें हो उनके ऊपर वो एमएसपी का अनाउंस करते हैं कुछ कुछ ते, ते, कुछ फसलें तो खरीदी जाती हैं, कुछ नहीं खरीद हमने कहा आपने कुछ नहीं करना जो 23 फसलों का आप अनाउंसमेंट कर रहे हैं पूरी कैलकुलेट करके उसके ऊपर लीगल श्योरिटी कर दे भी आपकी मंडी में एमएसपी से नीचे बिकेगी नहीं अब फिर बोले इस पर कमेटी बनाए हमने बोला इस पे तर्क दीजिए इसपे कमेटी बनाने की जरूरत नहीं है ही नहीं तो इससे वो बिल्कुल उसका जवाब उनके पास नहीं था आप कमेटी बना के हमारे मुद्दे को डिलीट करना चाहते हैं हमने यह भी बोला प्रधानमंत्री जब 2012 में कंज्यूमर कमेटी के चेयर पर्सन थे तो उन्होंने कहा था कानून देंगे उनकी सिफारिश है और 2018 में तत्कालीन खेती मंत्री सचिव की चिट्ठी है जिन्होंने कहा और इस तरह से जबलपुर हाई कोर्ट में जब किसानों ने जब केस डाला था तो उन्होंने दोनों दोनों पक्षों को सुनकर सरकार का पक्ष भी सुना जो जो पीएल डालने वाले थे उसका पक्ष भी सुना और निर्णय किया एमएसपी से नीचे किसान की फसल खरीदी नहीं नहीं जाएगी हमने तीनों तर्क उनके सामने रख दिए मंत्री महोदय अकेले हमारे से और दूसरा हमने कहा आपने दो साल पहले चिट्ठी लिखी हमें उसमें बोला था एमएसपी खरीद की गारंटी का कानून बनाएंगे तो दो साल तो निकल गए समय तो आप जो दिया 40-45 दिन पहले हमने आंदोलन का ऐलान किया तब कर लेते तो उनका आंदोलन को टालने का मुद्दा था, जिससे हम निराश हुए सरकार हमारे साथ बैठ के मसले का हल नहीं करना चाहती सी टू फिफ्टी के ऊपर भी उनका कोई निर्णय है किसान मजदूर के कर्ज के बारे में बोलने मालूम करना पड़ेगा कितना है भाई ये बैंकों का काम है दस मिनट का काम है भारत सरकार चाहे डेटा पांच चार दिन में कलेक्ट करके दे सकती है कौन सी बड़ी बात हम कहते हैं चलो डेटा भी नहीं आप अनाउंसमेंट कर दीजिए भी हम किसान मजदूर का कर्ज माफ करेंगे नोटिफिकेशन कीजिए तो कैसे कैसे करना है कैसे कैसे करना है ये आने वाले समय में पता चल जाएगा तो तो ए, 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 ए तो मीटिंग जैसी सारी वार्ता उन मीटिंग में हमने सब कुछ बोला है सब कुछ कहा है इस वजह से जब मीटिंग सिरे नहीं लगी तो हमें सबको मिलकर ये दस बजे का बॉर्डरों के ऊपर जाने का निर्णय लेना पड़ा हमारी ओर से बिल्कुल पीसफुल कोई टकराव नहीं करेंगे सरकार से सरकार गोली मारे लाठी बरसाए ठीक है आंसू गैस के, के करे वो कर ही रहे हैं सब कुछ हमारी ओर से उधर फौज के जबान भी हमारे घरों से हमारे भाई हैं पुलिस के जवान भी हमारे हैं इधर भी हमारे हैं ठीक है तो हम पीसफुली पुरामन ढंग से ये सब करेंगे जो हमारा निर्णय है दूसरा हम मीडिया से अपील करना चाहेंगे कि हमारे अक्ष को बिगाड़ा ना जाए। ठीक है वो हमारे अक्ष को से हम देश के किसान मजदूर है किसी जो बोला जा रहा है मीडिया में कोई कांग्रेस को नहीं कोई कांग्रेस हमें सपोर्ट नहीं करती हम कांग्रेस को भी उतना दोषी मानते जितना भाजपा दोषी है ये नीतियां तो कांग्रेस लेके आई है हम कोई लेफ्ट नहीं है हम जो CPI, CPM ने जो बंगाल में राज किया उन्होंने गलतियां की वहां पश्चिमी बंगाल में कौन सा इंकलाब आ गया तो हम किसी के पक्ष वाले नहीं हम किसान मजदूर की आवाज उठाने वाले उनके आदमी तो बाकी हम फिर अपने लोगों से अपील करेंगे चाहे पंजाब और देश के गायक हैं बुद्धिजीवी हैं एनआरआई भाई हैं चाहे और सिविल सोसाइटी है सभी सिविल सोसाइटी उसमें पत्रकार भाईचारा भी आता है वो जरूर इस बड़े आंदोलन में ये हमारा सवाल नहीं है हम, हम नहीं कहते 140 करोड़ देशवासियों की मांग है उसमें से 60 करोड़ से अधिक किसान है जिस देश में खेत मजदूर अलग है तो सत्तर पचहत्तर आबादी की मांग है सब हम मिलके करेंगे इस देश को हम आगे लेके जाना चाहते हैं अगर कृषि बच गई तो देश बच जाएगा तो ये हमारी बात थी और मैं हम पंजाबी च कह देना चाहना ਪੀਂ ਦੇਖੋ ਭਰਾਓ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ মিডিਆ ਮੈਂ ਸਾਰਾ মিডিਆ ਕਹਿਣਾ ਚੰਗਾ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਜਰੂਰ মিডিਆ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ মিডিਆ ਨਾਲ ਟਕਰਾਅ ਵਾਲੀ ਗੱਲ 'ਚ ਨਾ ਆਉਣ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਪੜਕਾਹਟ 'ਚ ਨਾ ਆਉਣ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਜੰਗਾਂ ਲੜੀਆਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਹੌਸਲਾ ਨਹੀਂ ਖੋਇਆ ਕਿਤੇ ਵੀ ਪੜਕਾਹਟ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ ਖੀਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਟਕਰਾਅ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੋਂ ਠੀਕ ਆ ਸਾਡਾ ਮਹਿੰਮਾ ਸਾਡਾ ਫੈਸਲਾ ਵਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਹੈਗੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਹੈਗਾ ਤੋਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਇਹ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹੈ ਸਾਰਾ ਮੀਡੀਆ ਦੂਸਰਾ ਵੀ ਹੈਗਾ ਪੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹੈ ਪੜਾ ਕੀ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਗੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਤੋਂ ਉੱਡ ਕੇ ਵੀ ਦੌੜੀ ਕੋਸੀ ਬੈਠ ਚੁੱਕੇ ਜਿੱਥੇ ਰੁਕਿਆ ਜਾਊਗਾ ਦੇਖੋ ਇਹ ਮੌਕੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਕੀ ਮੌਕੇ ਦੀਆਂ ਪਰਸਤਿਤੀਆਂ ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹੋ ਜੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਫੈਸਲੇ ਲੈਣੇ ਪੈਂਦੇ ਇਹ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਬੰਦੇ ਸਾਹਿਬ ਏਕਤਾ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਜੱਥੇਬੰਦੀਆਂ ਪਰ ਅਜੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਐਸਕੇਮ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ 파ਟ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਮਨਜੀਤ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਐ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮੌਕੇ ਵੀ ਪੰਜ ਜੱਥੇ ਬੰਦੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਫੋਨ ਆ ਰਹੇ ਆ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਤੇ ਖੜੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਆ ਵੀ ਰਹੇ ਆ ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਆ ਉਹ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਬੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਰੋਕ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿੰਮੇਦਾਰ ਤੂੰ ਮੰਨ ਲਾ ਲੋਕ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੱਸ ਕਰ ਦੋ ਜਿਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਢੋਟੀ ਆ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਿਸ ਦੀ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੜਕ ਕੋਈ ਰੋਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਸੜਕਾਂ ਤਾਂ ਬਲੌਕ ਕੀਤੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਜ਼ੋਰ ਰੱਤ ਚਰਚਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਜਿਹੀ ਕੀ ਲੋਡ ਪੈ ਗਈ ਵੀ ਉਹਨੂੰ 10-10 ਫੁੱਟ ਦੀਆਂ ਮੇਨ ਹਾਈਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਐਕਟਿਵ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਉਹ ਐਕਟ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 10-10 ਫੁੱਟ ਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਕਰਤੀਆਂ ਕਿੱਲਾਂ ਕੱਟਤੀਆਂ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਆ ਰਹੀ ਆ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸੜਕ ਬਲਾਕ ਕਰਨੀ ਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸੜਕਾਂ ਬਲਾਕ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ